Welcome to NS Auto again. We have a very good setup today for Kia Carens. ये भी एक वैसी ही गाड़ी थी जो हमारे प्रीवियस सेटअप्स को देख के इस बार आई है. इस सेटअप में हमने कंप्लीट JL का एंड टू एंड सेटअप किया है विद एन अंडर सीट ऑफ Aura Venom सीरीज, जहां पे हमें कॉम्पैक्ट सोल्यूशन चाहिए था, नथिंग टू बी विजिबल आउटसाइड. सो दिस इज वन सच काइंड ऑफ सेटअप जहां पे हमने JL C2 कंपोनेंट 60 RMS शेयर प्योर SQL 60 RMS पर चैनल कंपोनेंट्स हमने यूज किए हैं. ट्विक 88 इट्स एन 8 चैनल DSP जहां पे एनालॉग इनपुट, SPDF इनपुट एंड डिजिटल इनपुट का हम यूज कर सकते हैं. इस कार में हमने जो है हाई लो कन्वर्टर की यूज से ट्विक विच इज अ सिस्टम ट्यूनिंग DSP इंटीग्रेशन सीरीज इंस्टॉल किया है. साथ ही हमने एम्पलीफायर जो यूज किया है इट इज अगेन 40/4 400/4 JD 400/4 की एम्पलीफायर यूज की है. एंड दिस इन कंप्लीट मेक्स अ कॉम्पैक्ट सेटअप. सो लेट्स गो एंड वॉच सेटअप कितना बेहतरीन रहा. तो फ्रेंड्स, इंस्टॉलेशन इज कंप्लीट. करेंटली अब जो हम करने वाले हैं वो है DSP ट्यूनिंग. JL ट्विक 88 की DSP ट्यूनिंग करने वाले हैं. एडवांस लेवल ट्यूनिंग होने वाली है. देखते हैं साउंड आउटपुट रिस्पॉन्स कैसा आता है. किसी पे गौर न कर, मेरे पास आके बोल मुझे